ਇਹ ਤਾਂ ਠੱਗ ਨੇ ਔਰ ਠੱਗਾ ਕੋਲ ਠੱਗਣ ਦਾ 99 ਤਰੀਕੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਠੱਗਣ ਦੇ ਤਰੀਕੇ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਔਰ ਠੱਗ ਕੇ ਹੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣਾਉਂਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੋ ਗਿਆ ਮੋਦੀ ਨਾਮ ਦਾ ਫੋਬੀਆ ਫੋਬੀਆ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਮੋਦੀ ਨਾਮ ਦਾ ਸੁਪਨੇ 'ਚ ਵੀ ਮੋਦੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਸੁਪਨੇ 'ਚ ਵੀ ਡਰ ਕੇ ਖੜੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਮੋਦੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘਰ ਘਰ ਨੌਕਰੀ ਦੇਣ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਸੀ ਕਰਜ਼ਾ ਕੁਰਕੀ ਖਤਮ ਕਰਨ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਸੀ ਨਸ਼ਾ ਖਤਮ ਕਰਨ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਸਰਕਾਰ ਬਣਾਈ ਸੀ ਪੂਰਾ ਹੋਇਆ ਇਹ ਮੁੱਦੇ ਵੋਟ ਲੈਣ ਦੇ ਸੀ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕਾਂਗਰਸ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਲੜ ਦੇਖੋ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਜੁੱਤੀ ਦੇ ਦਾਲ ਵੰਡਦੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਕੌਣ ਵੋਟ ਦੇਊਗਾ ਜਿਹਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੜਾਈ ਉਹਦੇ ਮਹਿਮਾਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਨਵਜੋਤ ਸਿੱਧੂ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਦੇਖੋ ਬਾਈ ਸੋਚ ਸਮਝ ਕੇ ਵੋਟ ਪਾਇਆ ਜੇ ਇਹ ਤਾਂ ਲੋਲੀਪੋਪ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਝੂਠੇ ਨਾਲ ਕੋਲ ਪੱਲੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ ਪਰ ਭਾਜਪਾ 'ਚ ਹੀ ਸੀਗਾ ਨਵਜੋਤ ਸਿੱਧੂ ਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸੀ ਤਾਂ ਠੀਕ ਸੀ ਸਾਡੇ ਤਾਂ ਕੰਟਰੋਲ 'ਚ ਸੀਗਾ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਵਿਡ ਰਿਹਾ ਉਦੋਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਅਜਿਹੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਸੀਗਾ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ 'ਤੇ ਰਹਿਣਾ ਪੈਂਦਾ ਤਾਂ ਸੂਲ ਨਾਲ ਰਹਿਣਾ ਪੈਂਦਾ ਇੱਥੇ ਟਾਂ ਪਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਦਿੰਦਾ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਮਾਡਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਨਵਜੋਤ ਸਿੱਧੂ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਨੂੰ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਬਣਾ ਦਿਓ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮਾਡਲ ਮੈਂ ਆਹ ਮਾਡਲ ਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮੈਂ ਚੇਂਜ ਕਰ ਦੂੰ ਹਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮਾਡਲ ਹੈ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਹੈ ਮਾਡਲ ਕੀ ਮਾਡਲ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੇੜਾ ਗਰ ਕਰੇਗਾ ਕਰਤਾ ਵੀ ਤੂੰ 5 ਸਾਲ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗਾ ਅਕਲੀ ਮਾਮਾ 5 ਸਾਲ ਕਿੱਥੇ ਸੀ ਤੂੰ ਚਲਦੀ ਫਿਰਦੀ 57 ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣ ਜੂ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਸਾਡੀ ਨਹੀਂ ਬਣੇਗੀ ਕਿਹਦੀ ਬਣੇਗੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਦੀ ਕੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਦੇ ਪੱਲੇ ਕੀ ਦਿੱਲੀ ਦਾ ਬੇੜਾ ਗਰ ਕਰਤਾ ਦਿੱਲੀ ਮਾਡਲ ਦਿੱਲੀ ਉਹ ਕੀ ਹੈ ਬਾਇਆ ਦਿੱਲੀ ਮਾਡਲ ਗਰੰਟੀ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਆ ਰਿਹਾ ਉਹ ਤੇਰੀ ਗਰੰਟੀ ਲੈਂਦਾ ਕੌਣ ਕੀ ਗਰੰਟੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਤੂੰ ਇੱਕੋ ਹੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਗਲਤੀ ਨਾ ਕਰ ਜਾਏ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਕਿਸੇ ਦੀ ਨਾ ਕਰੋ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣਾ ਹੈ ਡਬਲ ਇੰਜਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣਾ ਕੇ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਜੁੜਨਾ ਹੈ ਚਰਚਾ ਇਹ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜੈਣੀ ਸਾਹਿਬ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੀਜੇਪੀ ਦਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਬਾਹ ਫੜੂਗੀ ਬੀਜੇਪੀ ਪੰਜਾਬ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਫੜੇ ਮੈਂ ਗਰੰਟੀ ਕਰਜ਼ਾ ਮਾਫ ਹੋਊਗਾ ਮੈਂ ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਵਰਕਰ ਮੈਂ ਗਰੰਟੀ ਦਿੰਦਾ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣ ਗਈ ਅਸੀਂ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਮਾਫ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਸਾਨ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਮਾਫ ਕਰਾਂਗੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲਈ ਬੀਜੇਪੀ ਕੋਲੇ ਏਜੰਡਾ ਕੀ ਹੈ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸਭ ਕੁਝ ਪਤਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਕੋਈ ਪੁੱਛਣ ਦੀ ਜਾਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹ ਅੱਜ ਤੱਕ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਕੋਈ ਸਟੈਂਡ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਉਹ ਵੋਟ ਦੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਕਰਦੇ ਪਏ ਇੱਥੇ ਵੋਟ ਖਰਾਬ ਹੁੰਦੇ ਚੁੱਪ ਕਰੋ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਭਾਵੇਂ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਵੇ ਕਿਸਾਨ ਦਾ ਭਾਵੇਂ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਵੇ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕੀਤਾ ਕੀ ਹੈ ਜੀ ਪੰਜਾਬ ਲਈ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਦੱਸੋ ਗੱਲ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਦੋਂ ਕਹਿ ਤੂੰ ਕੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਪ੍ਰਾਈਮ ਏਸ਼ੀਆ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰਾਈਮ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਸ਼ੋਅ ਲੈ ਕੇ ਮੈਂ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ ਨਿਰਮਲ ਸਿੰਘ ਮਾਨਸ਼ਾਹੀਆ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸੀਨੀਅਰ ਭਾਜਪਾ ਆਗੂ ਸੁਰਜੀਤ ਕੁਮਾਰ ਜੈਣੀ ਹੋਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਚੋਣ ਅਖਾੜਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਚੋਣ ਪ੍ਰਚਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹ ਜੈਣੀ ਸਾਹਿਬ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਪ੍ਰਾਈਮ ਏਸ਼ੀਆ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕਿਵੇਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਜੀ ਫਿਰ ਚੋਣ ਅਖਾੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਚੋਣ ਅਖਾੜਾ ਠੀਕ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਅਜੇ ਮਤਲਬ ਕੱਲ੍ਹ ਆਫਿਸ ਦਾ ਉਦਘਾਟਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਔਰ ਡਿਊਟੀਆਂ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ ਔਰ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਮੈਦਾਨ 'ਚ ਸਾਰੇ ਵਰਕਰ ਜਿਹੜੇ ਉਤਰ ਗਏ ਹੈ ਬੂਥ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਸਾਰੀ ਕਾਰਵਾਈ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਵੋਟ ਲਿਸਟ ਅਸੀਂ ਲੈ ਲਈਆਂ ਤਾਂ ਹੁਣ 5-10 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਸੰਪਰਕ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਫਿਰ ਡੋਰ ਟੂ ਡੋਰ ਔਰ ਪਰਸਨ ਮਿਲਣਾ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ ਕਰੰਟ ਪੂਰਾ ਜੀ ਕਰੰਟ ਪੂਰਾ ਸ਼ਾਟ ਮਾਰ ਦਾ ਕਰੰਟ ਹੈ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਲੋਕਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਦੇਖੋ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਹੈ ਔਰ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਵੀ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਜੋ ਕਿਹਾ ਉਹ ਕੀਤਾ ਅਸੀਂ ਵੀ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਦੇਖੋ 75 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਦੇਸ਼ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋਏ ਨੂੰ ਜਿੰਨਾ ਕੰਮ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਕੀਤਾ ਹੈ ਅਟਲ ਬਿਹਾਰੀ ਵਾਜਪੇਈ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵੀ ਔਰ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣੀ ਹੈ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਵੋਟ ਦੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਅਸੂਲ ਦੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਕਰਦੀ ਹੈ ਵਿਕਾਸ ਦੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕਾਨੂੰਨ ਦੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਕਰਦੀ ਹੈ ਔਰ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਕਰਦੀ ਹੈ ਔਰ ਲੋਕ ਨਾਲ ਜੁੜਦੇ ਵੀ ਹੈ ਔਰ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਕੀਮਾਂ ਜਿਹੜੀ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੀਆਂ ਸੀ ਉਹਦਾ ਬੜਾ ਫਾਇਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਹਰੇਕ ਦਾ ਮਾਣ ਸਨਮਾਨ ਰੱਖਦੇ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਯੋਜਨਾ ਬਣਾਈ ਔਰ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਯੋਜਨਾ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਕੋਈ ਮਹਿਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਰਹੇ ਹੋਏ ਸੀਗੇ
मोदी साहब पंजाब दे विच गली गली डोर टू डोर शहर शहर च घूमे हुए ने। मोदी साहब साढ़े प्रभारी होंदे सी ते मैं जिला प्रधान होंदा सी और मोदी साहब पंजाब दे विच भी रहिंदे सी। जदों एमरजेंसी हुई सी तो मोदी साहब पंजाब दे विच इत्थे रह के गए सी और मोदी साहब नूं पंजाब दे बारे सब कुछ पता है और वैसे भी देश दे बारे भी उन्हां नूं पता है क्योंकि वह प्रचारक के रूप से कम किया है। तो वह जिहड़ा है रेलवे स्टेशन भी देखे है, बस स्टैंड भी देखे है, रिक्शा स्टैंड भी देखे है, टैक्सी स्टैंड भी देखे है। उन्होंने हरेक चीज़ जिहड़ी है बाजार दे विच मतलब कि व्यापारी की समस्या है, किसान की समस्या है, मजदूर की समस्या है, खेत की है, खल्याण की है, पिंड की समस्या, वो सारी चीज़ों तो वाकफ है। उन्होंने किसी तो कोई पूछण की जान की लोड़ नहीं है क्योंकि प्रैक्टिकल जी है उन्होंने उस चीज़ की हैगी। तो उन्होंने जिहड़ी योजना बनाई सेंटर दे राही सारी उही योजना बनाई। उन्होंने देखा कि सड़क के उत्ते मातावां भैणां जिहड़ी है बालण जिहड़ा इकट्ठी करदी हुंदी सी बालण और बालण इकट्ठा करके घरे लैके जाती होंगी सी और जो बालन इकट्ठा करती सी तो उन्होंने जलालत का सामना करना पैंदा सी। कदे कोई जंगलाती आ गया, कदे कोई खेत वाला आ गया, उन्हें बालन सिटा लिया। तो उन्होंने देखो सब तो जी है सिलेंडर गैस सिलेंडर घर घर तक सारिया माताओं भैनों गैस सिलेंडर दिता ताकि इन्हों बाहर जंगल के जाके झाड़िया जाके छटियाँ जी है वह चुगनी ना पैन। इतों तक नबोत होंगी सी उस टाइम जो जड़ी लगती है जिमें इस तरह मौसम खराब हों तो खाना भी गरीब के घर नहीं पकता सीगा। ये योजना मोदी साहब ने अपनी अखां नाल देखी समस्या तो हल की शौचालय उस इन्ने शौचालय बना के दिते उहदे विच भी मातावां भैणां दी मतलब है इज्जत वास्ते कि मातावां भैणां नूं बाहर जाना पैंदा सी तो उत्थे भी जलाल दा ओह खुईयां बना के दिती मकान बना के दिते। और सब तो वड्डी योजना अज असीं जे जाइए ना जी गरीब नूं किस चीज़ का फायदा है मोदी साहब की स्कीम नाल बहुत ही अच्छी। उन्होंने मोदी साहब नूं भी पता सी कि होस्पिटल दे विच एक गरीब का बच्चा इलाज वगैरह वो मौत होंदी सी, एक गरीब के प्यो की जिहड़ी है इलाज पैसे दे बगैर जिहड़ी होंदी सी। उन्होंने आयुष्मान स्कीम बना के 5 लाख की जिहड़ी स्कीम दित्ती और 5 लाख की स्कीम नाल जिन्ना फायदा होया गरीब नूं जिन्होंने आ देखो अजकल हार्ट की प्रॉब्लम होंदी है और गरीब तो हार्ट का इलाज नहीं होंदा और 5 लाख की स्कीम नाल किन्ने मेरे गरीब मातावां भैणां नूं इलाज करा के अपनी जिंदगी बची है, किन्ने लोगों की जिंदगी बची है। अज तुसीं बारकी थले जाके देखो तो एक की करप्शन जिहड़ी है मोदी साहब नूं पता सी और राजीव गांधी ने गल भी कही सी कि हाँ असीं इत्थों 1 रुपया भेजदे हां 85 पैसा रस्ते च चला जांदा 15 पैसा थले जांदा। तो मोदी साहब ने खाते खुला के गरीब का खाता खुला के और सीधा पैसा पाना शुरू किया। हुण अगर किसान का पैसा है रस्ते च कोई नहीं है सिर्फ उत्थों दिल्ली कंप्यूटर का एक बटन नपदे है और हजारों किसानों के घरे फट खाते च पैसे चले जाते हैं। और इस तरह जो भी सुविधा है मातावां भैणां दी या नरेगा के सिस्टम के लोगों को जलील होना पैंदा सीगा। किसी सरपंच को जाते किसी और को जाते जलील करते देखो असी पैसे दे रहे जो कि पैसा सरकार दे रहा तो वो उत्थे भी जलील होना उत्थे भी जलालत तो मोदी साहब ने पिछा छुड़ाया सीधा बैंक नाल सारे गरीबों सारे लोग हिंदुस्तान के गरीबों नाल जुड़ गए। तो अजकल की है मोबाइल है किसी पर इस खाते से पैसा जाता इधर मोबाइल की घंटी बजती है जाके पैसा कटा लेता। पर मोदी साहब पंजाब के किसान की बाह फड़न दे विच क्यों पछड़े की गल सुनो मैं एक गल तुहानू कही है देखो गल साफ सी गल है कदे भी कोई पार्टी नहीं चाहती कि मुर्दाबाद होवे कदे भी कोई पार्टी देखो अज तक हिंदुस्तान दे विच किसी पार्टी ने कोई स्टैंड नहीं लिया क्यों नहीं लिया वो वोट की राजनीति करते भी इतने वोट खराब होंगे चुप करो देश का भावें नुकसान हो किसान का भावें नुकसान हो। पर मोदी साहब ने जिहड़ा एक कानून जिहड़ी गल करदे हो तुसीं किसान की गल कानून क्योंकि क्योंकि जनी साहब तुसीं इह पंजाब दे वकील बन के मोदी साहब के सामने हिक तान के खड़ गए सी कि पंजाब का मसला हल करो पंजाब दे आगू दे तौर ते मोहरी तुसीं भूमिका जिहड़ी निभाई है तुहानूं के ओ ए पंजाब दा केस लड़दे होए तुहानूं की महसूस होया मोदी साहब दी कहणी ते करनी दे विच किन्ना क फर्क है। देखो गल सुनो मतलब कहण नूं कोई कुछ ही कहे जिन्ना किसान हित दे विच जिन्ना पंजाब दे हित विच मोदी साहब दे दिल दे विच जिहड़ा प्यार है ना मैं किसे नूं नहीं देखिया। किवें जी? देखो गल सुनो पहली उदाहरण कि गन्ने के किसानों की समस्या सी मैं टाइम मंगया मोदी साहब ने टाइम देता असी 80-90 किसान गन्ने वास्ते जाके मिले बड़ी अच्छी गल सुन बड़ी आ बैठ दिती और सारे हाल चाल पूछे और गन्ने की समस्या हल की और कोई खाली पंजाब की हल नहीं हुई यूपी की और सारे सारे थावां की हल हुई किसानों की हल हुई। दोबारा जो कानून की गल आई देखो कानून मैं असी कोई गल समझता नहीं है मतलब की है कि कुछ
मतलब कामरेट कह दीए कुछ शरारती कह दीए कुछ अपनी मतलब यूनियन दे विच आपका सिट्टा सेकन का जिहड़ा उन्हां दा एक मनशा कुछ होर हुंदी है उसी मनशा करके गुमराह किया गया लोगों कहते थोड़ा भाईचारा जिहड़ा सी अकाली दल भाजपा वाले भी अकाली दल भी थोनू थोड़े नाल तुसीं उहनूं भी नहीं समझा सके नहीं समझाने तक अकाली दल तो 3 महीने आप गीत गाँदा रहा इस चीज़ के अकाली दल भी कहता सी भी कानून अच्छा है और एक गल देखने वाली गल है देखो मोदी साहब तो एलीगेशन जरा किस तरह लगे क्यों लाया लोगों ने यह राजनीति सी और राजनीति इस करके सी कि लोगों ने पता है कि बड़ा संगठन करते एक पार्टी बन जाती है और वो मुख्यमंत्री और कुर्सियां मिल जाती है अगे बड़ा बड़े इस तरह के होंगे रहे बड़े अगे लास्ट जरा हूँ केजरीवाल जरा किस संघर्ष के निकले से अन्ना हजारा का संघर्ष से पर लोग कहें कुछ होर करते कुछ होर है उदों भी ये केजरीवाल भी कहता सीगा हम राजनीति में नहीं जाएंगे राजनीति को चिमटे से भी नहीं सोएंगे जो इन्हें पार्टी बना ली फिर कहने लग्या मैं आम आदमी पार्टी मैं कोठी नहीं लियांगा मैं गनमैन नहीं लियांगा मैं आदम आम आदमी की तरह रहांगा सारा कुछ ही सक सुविधा सारी ले जाता है ऐसे तरह इन्होंने भी सोचा कि जो कोई संघर्ष खड़ा करके उसके विच पार्टी बनाई असी इलैक्शन लड़ांगे असी उदों जो मैं जो गल इत्थे कीती सी ना जी उदों एक किसान कहते सी भी कानून बनाता कानून काला कानून है कानून गलत है सानू तो समझ सीगी क्योंकि मैं देखो गल सुनो मान सैया जी मैं निरोल किसान हाँ आ तुसी इत्थे मेरे इलाके च मेरे कोई कारखाना फैक्ट्री सैलर स्कूल कुछ भी नहीं है ना मैं कदे कीता देखो मैं आपां रब दे घर नाल जुड़े हुए हैं साडे गुरु ने कहा कि देखो रोटी खानी है सोने दे बिस्कुट खाने नहीं जदी जदात है ऐस करो लोगों की सेवा करो नर सेवा निराण सेवा इस चीज़ की असी इस भावना से चल के भी मैं राजनीति से आया निरोल किसान हाँ जेडे तुम चलो कानून तो वापस करवाते लड़के मोदी साहब नाल हुण जिहड़े किसान जथेबंदियां ने पंजाब दे विचों 22 किसान जथेबंदियां भी सियासत दे विच कदम रख रही उन्होंने बारे की सोचते हो देखो मनशा ये सी प्लानिंग ये लेके चले सी कोई किसानी मुद्दा सी उत्थे वो किसानी मुद्दा नहीं सीगा इहनूं कोई समझ अच्छे तो बार बार गल कह रहे देखो गल सुनो जिहड़ी गल असी कह रहे सीगे उदों साडी गल चुभदी सीगी लोग बड़ा मंदा चंगा जिहड़े जिस तरह बोलते सीगे कि यह है वो असी फिर भी स्टैंड देखो गल मैं तुहानूं गल कह ली भी भारतीय जनता पार्टी वोट की राजनीति नहीं करती ये जो कानून बना कानून नहीं सीगा कानून कितने मैं दसो कानून तो होंगे कि तुम्हें फोर्सली जी चीज़ करता हो तो एक सुविधा सीगी कंटैक्ट फार्मिंग फिर कानून पंजाब तो चले एक गल थोड़ी समझने वाली ये पंजाब के पिछों चले सी ना तो ऑलरेडी पंजाब जी पहले कानून सीगा कंटैक्ट फार्मिंग का बादल साहब ने बनाया 13 से तो वह कानून तो बादल साहब का देखो तो सही और किसान सज़ा भी है तो पलंटी भी है वो और मोदी साहब ने जी कंटैक्ट फार्मिंग बनाई वो किसान आजाद किया भी किसान की मर्जी है जो मर्जी है कंटैक्ट तोड़ सकता है जो किसान बाहर जो ज़्यादा पैसा मिले तो कंटैक्ट तोड़ सकता है वो पढ़ो तो सही उस तरफ कोई ध्यान नहीं दिता असल कोई ध्यान नहीं दिता एक मतलब बड़ी झूठी अफवाह फैला के गल की गई अच्छा मंडिया की गल करते हो या तुसी जी भी असी किसान आजाद जानी साहब गल है चलो ये सारा विचार चर्चा पहला हो ही चुकी है इन्होंने मुद्दों के उत्ते कानून भी वापस हो गए हूँ तो परनाला है ना निबड़ गया गल यह है बीजेपी हुण पंजाब दे विच कल्ली चोणां लड़ रही है अकालियां तो बिना पहला अकाली दल ते भाजपा दा 9 मास दा रिश्ता सी हुण उह टुट गया है ना बादल साहब तो यह भी कहिंदे सी जिवें घर वाले ते घर वाली दा रिश्ता हुंदा है हुण पंजाब दे लई बीजेपी कोले एजेंडा की है देखो पंजाब दे विच एजेंडा की है एजेंडा इहनां दे जदों मोदी साहब ने फिरोजपुर प्रोग्राम रख्या और मोदी साहब ने पंजाब वास्ते बहुत बड़ा एक टोकरा भर के लैके आ रहे सौगात बहुत बड़ी सौगात देनी सी और इन्हें पता सीगा चन्नी साहब नू कांग्रेस की सरकार नू भी पता सी और किसान जथेबंदियां नू भी पता सीगा जे वो टोकरा इत्थे आके खोलता तो किसी के पल्ले कुछ नहीं रहना सीगा ठीक है जी उहदे विच की सीगा मोदी साहब पंजाब का मतलब एक सुधार वास्ते पंजाब की एक गल करन वास्ते इत्थे आ रहे एक तो चलो मौसम ने भी साथ नहीं दिता और एक रही गल जी है चन्नी साहब इन्होंने होगी पीड़ भी किसी तरह हो सके इन्होंने अरदासा भी की होनी है भी मोदी साहब का प्रोग्राम जरा सफल ना हो इन्होंने की किया कि जेडे बंद ने जाना सी इतों बसा गई मेरे फाजिलका तो 350 बसा सगियाँ और कहें कि 700 बंदा
बड़ी शर्म आनी चाहिए इस एडी ये गल कह तो पहला सत्सो की होंगे सत्सो मेरे वर्गा खड़ जाए उत्थे सत्सो बंदा हो जाना और मोदी साहब जिथे आने तक ढेर मतलब पब्लिक पूरी नहीं आती और चन्नी साहब कहते सत्सो बंदा ही आना तो मोदी चन्नी साहब ने पूछा जाए तेरी जी खुफिया रिपोर्ट से वो तो 1.5-2 लाख की तेन कहा भी 1.5-2 लाख का घट होएगा तेन घट घट आँख के दसिया तो वह मतलब मोदी साहब ना आने दिता किस तरह के एक देखो की है कि एक तो मौसम खराब से एक प्रोटोकॉल होंगे प्रोटोकॉल के बीच की है कि जो प्रधानमंत्री अगर उत्थों हवाई यात्रा करते ना जी तो पी जी आई और जिथे जिथे होस्पिटल वो वार्ड भी खाली करा दिते जाते सेफ्टी वास्ते ये नहीं है कोई हवाई जहाज कोई डिगदी नहीं होंगी पर एक प्रोटोकॉल के हिसाब न होंगे प्रोटोकॉल के हिसाब न एक रूट जोड़ा है ऑलरेडी तैयार रख्या होंगे लोड़ ना पवे भावें पर एक प्रोटोकॉल के कानून के है उन्होंने किसी तरह का हालो नहीं किया और NOC देती और उधर नाल इन्होंने लीक भी करता कि इतों की मोदी साहब ने आना तो उत्थे इन्होंने किसानों मतलब है ट्रालियां ला के पुड़ देते थे मोदी साहब न घट्टो घट जी सिक्योरिटी के जी छेंद लगी या एक बड़ी माड़ी गल माड़ी घटना जी और पंजाब भी वो पूरे देश के शर्मसारम होना पे तो सारे पता है तो इन्हों यही और ये बड़े खुश भी हो इस चीज़ के भी चलो मोदी साहब चले गए कोई गल ना हुई तो इन्होंने एक गल मिल गई हूँ जोड़ा नवजोत सिद्धू भी है चलो गल तो की दम है वह भी यह गल करता है चन्नी भी यह गल करता है हूँ कांग्रेस के देखो जिन्हें भी मैं देखो यदि कि अच्छी सोच है नवजोत सिद्धू की इन्हें आप दे बनाए थे सलाहकार जोड़े बनाए थे जोड़े राय भी देने वाले बनाए थे तो वह कि बनाए जी एक तो पहले जम्मू कश्मीर कश्मीर वास्ते बयान दिता हटाना पाया और कल पास मुहम्मद मुस्तफा जी की बोल रहे थे तो एक डॉक्टर साहब है पता नहीं की बोलते बोलते की बोल देंगे ने जे जे आप ने वो जे उन्होंने सलाहकार या उन्होंने आप दे बनाए पर भाजपा च ही नवजोत सिद्धू का पहला तुहाडे नहीं तो नवजोत सिद्धू कहना जो जरा है मतलब जिधर कोई भजना हो भजदा ही है वो तो नाल सीगा तो की है नाल सी तो ठीक सी साढ़े तो कंट्रोल से बाहर जाके बिडरे उदू तो कोई अजी गल नहीं करता भारतीय जनता पार्टी तो रहना पैंता तो सूलना रहना पैंता इतने टां पां कोई नहीं कर दिता और आप फालतू आलतू देश हित की गल करो देश भगति की गल करो लोगों की सेवा की गल करो वो तो कहें सारा कुछ प्रधानमंत्री ने ड्रामा रचया उन्होंने कोई खतरा नहीं सी नवजोत सिद्धू कहें देखो प्रोटोकॉल की गल है प्रोटोकॉल टुटना खतरा ही है देखो कानून है जरूरी नहीं होंगे प्रोटोकॉल जो टुटा है वो तो प्रधानमंत्री 20 मिनट रोकण का की मतलब की है दसो यार जो तुम NOC देंगे भी सड़क खाली है और चन्नी साहब बड़ा एक अच्छा जहा बयान देंगे कहते देखो जी क्या मैं क्या करूँ जी अगर किसान आ गए तो मैं कोई गोली चला दूँ लाठी मेरे आदमी है वो चन्नी साहब शर्म करो तुम फाजिलका आए से जदों टीचर ने जो धरना दिता सी बेचारे ने कुट कुट के हड पोले करते मुंडे भी कुटे तो कुड़ियाँ भी कुटी इस तरह पंजाब के कि मानसा जी कितने कितने नहीं रोपड़ भी कितने कितने नहीं कुटे इन्होंने मुंडे कुड़ियों को कुटना वो तो वह फिर बेगाने है वो साढ़े नहीं हैगी तो एक प्रोटोकॉल कानून फॉलो करो हाथ जोड़ के करो भावें किसी तरह करो और नहीं करोगे फॉलो तो कानून तो बेस्त बदनामी बेजती नमोची सारे की होंगी जैनी साहब ये तुम की समझते हो ये फिर कि किराया धराया कि राहुल गांधी के इशारे हो देखो सारा चन्नी साहब ही है सारा तो इन्होंने ये तो सारे रले मिले ही है जे देखो गल की सी मेन गल सी कि मोदी साहब आके इतने अगर जो पटारा लेके आए ना वो खोल ना दे जे वो खुल जाता इतने तो इन्होंने तो कोई ना लेने वाले नहीं रहना सीगा और अजय भी की है मोदी साहब अजय भी कुछ नहीं है पंजाब हित दे विच अजय बहुत कुछ करना है करनगे मोदी साहब ने किया की है जी पंजाब लई पहला तां देखो गल सुनो मैं तुहानूं जद कहती की नहीं किया आ तुसीं दसो किया की करतारपुर का लांघा नवजोत सिद्धू कहिंदे मैं खलवाया पंजाब दे विच जिहड़े उह कहिंदे आ वी सिखां दे मसले मेरी सुनो उहने एवें कहे उह की है कि उह कहे वी उह गड्डा मेरा है उह कहिंदा गड्डा तेरा किवें गड्डा वी कहिंदे गड्डे दे कट्टा बंधिया मेरा है इस तरह का की गल होई सरकार बगैर कोई चीज़ होंदी है ये कोई करा सकता ये देखो की पावर जी कहन चलो असी सारे कह सकते हैं कि साडा प्रधानमंत्री सारे का है असी कह देवे असी खुलाया आ तो मन सकती है अगर कहें मैं खुलाया वो तो गलत गल है ना सरकार बगैर कुछ नहीं यहाँ अरदास बाबे नानक दी कदों दे सारे असी अरदास करते हैं अरदास भी है जियाणी साहब तुसी लंबा समा सियासत दे विच तुहाडा हो गया 3 वारी तुसी मंत्री रह गए पंजाब दे विच पिछले 5 साल कांग्रेस की सरकार रही है उसकी कारगुजारी किवें देखते हो देखो कांग्रेस का कोई कम है नहीं कांग्रेस आपस में चल रही देखो कांग्रेस जी है
ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਾ ਗੁੜਤੀ ਗੁੜਤੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਲਈ ਹੈ, ਡਿਵਾਈਡ ਐਂਡ ਰੂਲ, ਪਾੜੋ ਰਾਜ ਕਰੋ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਦੇ ਪਿੰਡ 'ਚ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਭਾਈ ਨਾਲ ਭਾਈ ਨੂੰ ਲੜਾਇਆ, ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੜਾਈ ਕਰਾਈ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹਰੇਕ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਸੌਦੇ ਕੀਤੇ, ਹਰੇਕ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਸੌਦੇ ਕੀਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਭ ਪਤਾ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਦੇ ਸਮਾਜ ਸੇਵਾ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਹ ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਲੀਡਰ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਬੋਲਦਾ ਨਾ ਪਿੰਡ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਸੁਣੋਗੇ, ਤਾਂ ਇਹ ਉਹ ਪਾਰਟੀ ਬਾਜੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਕਰ, ਉਹ ਆ ਅੱਛਾ ਆਣ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਉਹਦੀ ਮੈਂ ਰੜਕ ਕੱਢ ਦਿਆਂਗਾ, ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਅੰਦਰ ਕਰਾ ਦਿਆਂਗਾ, ਇਹ ਕਰਾ ਦਿਆਂਗਾ, ਇਹ ਜੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਆ। ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਮੀਡੀਆ ਰਾਹੀਂ ਸਾਰੇ ਸੁਣਦੇ ਕੋਈ, ਮੈਂ ਇਕੱਲਾ ਥੋੜ੍ਹੇ ਕਹਿੰਦਾ। ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਲੀਡਰ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ, ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਈਚਾਰੇ ਨੂੰ ਕਾਮਯਾਬ ਰੱਖੋ, ਵੋਟ ਦੀ ਕੱਚੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਸੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਘਰ ਘਰ ਨੌਕਰੀ ਦੇਣ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਸੀ, ਕਰਜ਼ਾ ਕੁਰਕੀ ਖਤਮ ਕਰਨ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਸੀ, ਨਸ਼ਾ ਖਤਮ ਕਰਨ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਸੀ, ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਸਰਕਾਰ ਬਣਾਈ ਸੀ, ਪੂਰਾ ਹੋਇਆ। ਇਹ ਮੁੱਦੇ ਵੋਟ ਲੈਣ ਦੇ ਸੀਗੇ, ਇਹ ਮੁੱਦੇ ਵੋਟ ਬਟੋਰਨ ਦੇ ਸੀ, ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਠੱਗੀ ਮਾਰਨ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਸੀ, ਕਰਨਾ ਕਰਾਉਣਾ ਕੀ ਸੀ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਤੁਹਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ, ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਸਮੱਸਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਰਤੀ, ਸਾਡਾ ਵਿਹਾਰ ਖਤਮ ਕਰਤਾ। ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਰਜ਼ਾ ਮਾਫ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਸਾਨ ਦਾ, ਉਹ ਸੋਹਾਂ ਖਾ ਕੇ ਤੱਕ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਕਹਿਆ ਸੀ, ਤਾਂ ਕਿਸਾਨ ਨੂੰ ਇਤਬਾਰ ਹੋਇਆ। ਕਿਸਾਨ ਨੇ ਆਪਦੀ ਸੁਸਾਇਟੀ ਦੇ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਭਰੇ, ਜਿਹੜੇ ਭਰਦੇ ਸੀ ਉਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਭਰੇ। ਅੱਜ ਖਾਦ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸਾਡੇ ਕਿਉਂ ਆ ਗਈ ਕਿ ਸਾਡੀ ਸੁਸਾਇਟੀ ਅਸੀਂ ਡਿਫਾਲਟਰ ਕਰ ਲਈ। ਸਾਨੂੰ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਸਾਇਟੀ 'ਤੇ ਖਾਦ ਮਿਲਦੀ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਆਪਦੇ ਖਾਤੇ ਕਲੀਅਰ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਸਾਡੀ ਸੁਸਾਇਟੀ ਨੂੰ ਖਾਦ ਆ ਜਾਂਦੀ, ਸਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਸੁਸਾਇਟੀ ਤੋਂ ਖਾਦ ਲੈਂਦੇ ਸੀਗੇ। ਇਸ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਵੀ ਵਿਹਾਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਸੁਸਾਇਟੀ ਖਤਮ ਕਰਾਤੀ ਸਾਡੀ। ਤੁਹਾਡੇ ਕਰਜ਼ੇ ਮਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਏ? ਕਿੱਥੇ ਮਾਫ਼ ਹੋਈ, ਔਰ ਮਾਫ਼ ਜਿਹੜੇ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਮਾਫ਼ ਜਿਹੜੇ ਕੀਤੇ, ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਨਾਟਕ, ਜਿਹੜੇ ਇੱਕ ਡੁੱਬਤ ਖਾਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਡੁੱਬਤ ਖਾਤਾ ਆਉਂਦਾ, ਪਤਾ ਉਹ ਬੰਦਾ ਮਰ ਗਿਆ, ਪੈਸੇ ਆਉਣੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਸਿਰਫ ਉਹੀ ਹੋਈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਰਕੇ ਵੀ ਇੰਨਾ ਮਾਫ਼ ਕਰਤਾ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਆਉਣੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਉਹ ਤਾਂ ਰੱਬ ਦੇ ਘਰੋਂ ਹੀ ਮਾਫ਼ ਸੀਗੇ। ਘਰ ਘਰ ਨੌਕਰੀ ਮਿਲੀ ਤੁਹਾਡੇ? ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ, ਨਾ ਘਰ ਘਰ ਨੌਕਰੀ ਮਿਲੀ, ਨਾ ਸਮਾਰਟਫੋਨ ਮਿਲਿਆ, ਅਤੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮੁਆਵਜ਼ਾ ਮਿਲਿਆ, ਅਤੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ। ਸਵਾ ਜੁੱਟੇ ਲਾਰੇ ਔਰ ਜੁੱਟੇ ਜਾਸੇ ਮਿਲੇ, ਔਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਲੋਕ ਅੱਜ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਠੱਗੇ ਹੋਏ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਔਰ ਅੱਜ ਕਾਂਗਰਸ ਕੀ ਉਹਦਾ ਪਾਪ ਜਿਹੜਾ ਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਝੂਠ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਾਰ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀਮਤੀ ਚੀਜ਼ ਠੱਗੋਗੇ, ਉਹਦਾ ਪਾਪ ਲੱਗਦਾ। ਅੱਜ ਪਾਪ ਜੇ ਲੱਗਦਾ ਨਾ, ਤਾਂ ਅੱਜ ਕਾਂਗਰਸ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਫ਼ ਵੀ ਹੋਊਗੀ। ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਜੁੱਤੀ ਦੇ ਦਾਲ ਵੰਡਦੇ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਕੌਣ ਵੋਟ ਦੇਊਗਾ ਇਹਨੂੰ, ਜਿਹਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੜਾਈ ਉਹਦੇ ਮਹਿਮਾਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ। ਇਹ ਤਾਂ ਆਪਸਰੀ 'ਚ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਦੇਖੋ ਟਿਕਟਾਂ ਦੀ ਵੀ ਦੇਖ ਲਓ, ਵਿਚਾਰਾਂ ਦੀ ਦੇਖ ਲਓ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਵਜੋਤ ਸਿੱਧੂ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਦੇਖੋ ਬਾਈ ਸੋਚ ਸਮਝ ਕੇ ਵੋਟ ਪਾਇਆ ਜੇ, ਇਹ ਤਾਂ ਲੋਲੀਪੋਪ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਜੁੱਟੇ, ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਪੱਲੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ। ਚੰਨੀ ਸਾਹਿਬ ਪੰਜਾਬ ਮਾਡਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਨਵਜੋਤ ਸਿੱਧੂ, ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਨੂੰ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਬਣਾ ਦਿਓ, ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮਾਡਲ, ਮੈਂ ਆਹ ਮਾਡਲ ਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲ, ਮੈਂ ਚੇਂਜ ਕਰ ਦੂੰ। ਹਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮਾਡਲ ਹੈ ਉਹਦੇ ਕੋਲ, ਹੈ ਮਾਡਲ। ਕੀ ਮਾਡਲ ਹੈ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਕਰੇਗਾ, ਕਰਤਾ 80% ਦਾ ਕਰਤਾ 20% ਹੋਰ ਕਰ ਦੇਗਾ, ਮਾਡਲ ਇਹ ਹੈ ਉਹਦਾ। ਕਿਵੇਂ ਜੀ ਕੀ ਹੈ? ਦੇਖੋ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਨਾਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਪਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੈਂ ਦੱਸੋ ਵੀ ਤੂੰ 5 ਸਾਲ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗਾ ਕਿੰਨੀ ਮਾਮਾ, 5 ਸਾਲ ਕਿੱਥੇ ਸੀ ਤੂੰ? ਤੂੰ ਤੰਡੋ ਤੂੰ ਚਲਦੀ ਫਿਰਦੀ 57 ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕੈਪਟਨ ਮੈਨੂੰ ਖੁੱਡੇ ਲਾ ਕੇ ਰੱਖਦਾ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਸੁਣਦੇ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਦੇਖੋ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਖੁੱਡੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਲਾਉਂਦਾ, ਨੀਅਤ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਨਾਚਣਾ ਜਾਂਗੜ ਆਂਗਣ ਟੇਢਾ। MLA ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ, MLA ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਪਾਵਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਮੈਂ MLA ਬਣਾ, ਮਾਮੂਲੀ ਸੀ MLA ਬਣਿਆ, ਮੈਂ ਇੱਕ MLA, ਮੈਂ ਜੋ ਵਾਅਦੇ ਕੀਤੇ ਪੂਰੇ ਕੀਤੇ ਇੱਥੇ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ 'ਚ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਗੰਗ ਕਨਾਲ ਤੋਂ ਪਾਣੀ ਲਿਆ ਕੇ ਦਿਆਂਗਾ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਨੂੰ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮਜ਼ਾਕ ਹੈ, ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿਆਂਗਾ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮਜ਼ਾਕ ਹੈ, ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਿਟੀ ਸਕੈਨ, ਕੈਂਸਰ ਹੋਸਪਿਟਲ, ਸੋਬੇਟ ਦਾ ਹੋਸਪਿਟਲ, ਅੰਡਰ ਬ੍ਰਿਜ, ਓਵਰ ਬ੍ਰਿਜ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿਆਂਗਾ, ਮੈਂ ਰੇਲਵੇ ਲਾਈਨ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿਆਂਗਾ। ਕਿਸੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਸਾਇੰਸਦਾਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਬਣੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਤੋਂ ਅਬੋਹਰ 30 ਕਿਲੋਮੀਟਰ, 30 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਲੈਂਡ ਨਹੀਂ ਵਿਛਦੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵਿਛੂਗੀ, ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ 40 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਲੈਂਡ ਵਿਛਾਤੀ, ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਪਿੰਡਾਂ ਨੂੰ ਸੁੱਕ ਦੇ ਦਿਓ, ਵਿਛ ਗਈ। ਲੋਕ ਜੋ ਅਸੀਂ ਵਾਅਦੇ ਕੀਤੇ ਸੀ, ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਵਾਅਦੇ ਪੂਰੇ ਕੀਤੇ ਆ। MLA ਦੀ ਮਤਲਬ ਕਰਨ ਦੀ ਇੱਛਾ ਸ਼ਕਤੀ ਹੋਵੇ ਵੀ ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਤਾਂ MLA ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਆਦਮੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਆਨੇ ਕੱਢ ਕੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ, ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਸੁਝਾਵ ਦੇ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। ਇੱਥੋਂ ਫੜੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਕੋਈ, ਇਹ ਤਾਂ ਇੱਥੋਂ ਫੜਦੇ ਜਾ ਕੇ। ਹੁਣ ਕਿਸਾਨ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ, ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਫਿਰ ਵੀ ਦੇਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਸੀ, ਇੱਥੋਂ ਫੜਦੇ ਸੀਗੇ। ਰਾਉਣ ਦੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਪੁਤਲੇ ਸਾੜੇ, ਕਿੰਨੇ ਅਪਸ਼ਬਦ ਬੋਲੇ ਗਏ ਆਪਾਂ ਮੀਡੀਆ 'ਚ ਸਾਰੇ ਦੇਖਿਆ। ਔਰ ਉੱਥੇ ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਨੇ, ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਬੜਾ ਸ਼ਾਂਤੀਪੂਰਕ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਇੰਦਰਾ ਨੂੰ ਉਹਨੂੰ ਠੋਕਤਾ, ਉਹਨੂੰ ਠੋਕ ਦਿਆਂਗੇ। ਉਸ ਇਹਦੀ ਗੱਲਾਂ, ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ, ਇਹ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ, ਅਸੀਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਤੋਂ ਅੰਦਾਤਾ ਕਹਿੰਦੇ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਖੁਦ ਕਿਸਾਨ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਦੁੱਖ ਹੈ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੋਵੇਗਾ। ਮੈਂ ਕਿਸਾਨ, ਮੇਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਕਿਸਾਨ, ਮੇਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਕਿਸਾਨ, ਮੇਰਾ ਸਮਾਜ ਕਿਸਾਨ, ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਸਾਡਾ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਪਰ ਨਵਜੋਤ ਸਿੱਧੂ ਜਿਹੜੇ ਮਾਡਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਆਮਦਨ ਦੁੱਗਣੀ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ।
वोटां लैणियां जनाब, पहला ठगी मार लियो, नवा तरीका अपना लिया। ये तो ठग ने, ठगा को ठगण का नवे नवे तरीके होंगे ने, ठगण के तरीके जानते हैं और ठग के ही सरकार बनाते लोगों और नवी ठगी देख लेंगे, उस तरह आ जाएंगे। किता की है मैं दसो, 75 साल के कांग्रेस ने किता की है, की किता किसानों ने, की किता मजदूर साड़ी। हम सरकार रही पिछले 10 साल साड़ी सरकार रही, ही भाई वाले की सरकार, साडा सहयोग सीगा, इन्ना काम किसानों का असी किया। देखो किसानों के खेतों से असी मोटर लवा के दी, हर एक किसान के तीन तीन दो दो मोटर लगियां ने, काले काले इंजन होंगे सके और डीजल ले जाते, परेशान हो जाते, किसान कपड़े लिबड़ जाते, घरे आए बच्चे नहीं पछाड़ते थे, अजे घर बैठे कहीं तो मोटर दबदे बटन से पानी ला लेंगे। एक सुख नहीं है, ये सड़क बननिया सुख नहीं है, पुल बनने सुख नहीं है, कि मतलब की नहीं किया भारतीय जनता पार्टी ने, की नहीं किया आ दसो, कोई बैठ के दसे तो सही, अगर जवाब नहीं आना। हुण तुहानूं लगता थोड़ी सरकार बन जू पंजाब च? देखो गल क्यों नहीं बनेगी, सरकार क्यों नहीं बनेगी, बनेगी कि बनेगी फिर दसो कि बनेगी। प्रवेश वर्मे ने सारा कुछ ले जाके पार्लियामेंट च रखता, आ देखो जी ये बिजली के बिलों की गल करते, आ देखो जी उन्होंने चन्नी ने कहा बिल बिजली घर जाके पूछो तो सही, कोई आई है चिट्ठी, मूह जवानी जो कुछ स्टेज पे वही अनाउंस हो जाता है। केजरीवाल कहना कि मैं दिल्ली च बहुत स्कूल बनाते, मैं अस्पताल करता, मैं पंजाब नू चेंज करूं, एक मौका मैनू दे दो। मैनू एक ना महसूस होंदी है, ये आया इत्थे गरंटी देण वास्ते आ रहे, ओए तेरी गरंटी लेंदा कौन है, की गरंटी दे रहा तू? 1000 रुपया 18 साल की माता पिता सारियां नू देंगा, 18 साल तो उपर सारियां देंगे, सारियां देंगे तो तैनू फार्म भरन की लोड़ है, जो 18 साल तो उपर देने फार्म भरन की लोड़ ही नहीं है, वह तो नहीं देखनी खाँदी पीती कोई, तो मेरी घर नहीं भी आऊ, आधार कार्ड ले लो कर लो, हाँ कर लो नाटक, फार्म भरो, फार्म भराओ जी, गरीबों को जाना माता जी फार्म भरो, केजरीवाल 1000 रुपया देगा, ये ठगी नहीं है। फिर वो नवजोत सिद्धू जी कहें हाँ 1000 रुपया मेरी जनानी नहीं होगा, मैं मूँह तो मारूंगा, वो मामा तू मूँह तो मारेगा, तू आप अनाउंस करी जाता मैं दो देंगा, तू कहता पल्ले कुछ नहीं, एक पास तो तू कहता भी झूठे लॉलीपॉप देता है, और तू अनाउंसमेंट कर रहा है लोगों को कह रहा है मैं 5 स्कूटरी देंगे, 5000 रुपया देंगे, वो कितना होगा भाई, वो लॉलीपॉप नहीं है, वो कहता रेत नवजोत सिद्धू जड़ा देता लॉलीपॉप, वो कहता रेत माफिया जड़ा है लुट के खा गया, अकाली भाजपाइया ने रेता बेचता करता, आहा केबल माफिया, शराब माफिया, सारे चकाली लगे हुए कांग्रेस बीजेपी वाले लगे, चलो लगे सी लगे, तू चलो तुसी उस चीज़ की टूट कसूट मार के तुसी वोटा ले लिया, वो 5 साल से मामा तुसी की किता है, वो तुसी दसो, रेता इतने 50 रुपये फुट बिकता रहा रेता, और चन्नी साहब कहते 5 रुपये बिकेगा, वो एक दिन भी दिखा दो कि 5 रुपये इन्ने मुलाजम पक्के, एक भी दिखा दो, कुछ भी नहीं गल रेत माफिया, एक गल सुनो, इसरा माफिया की गल कर दे, नशे की गल करते भी असं नशा मुक्त कर देंगे, किन्ने बच्चे नशे नाल मरे ने, और इन्हों पुछ लवे 225 बंदा जहरीली शराब पी के मर गया इन्हों की सरकार से, इन्हों हक दे हा का नारा नहीं मारिया, और इन्हों MLA जड़े नकली शराब कढ़ते फड़े गए, फैक्ट्री लाई हुई सी कमाल, छज तो बोले बोले छज नहीं बोले जिद 70 सबेज यही बोलते हैं, जिन्हें किसी तक उंगली काली होंगी सारे काले ने। फिर नवजोत सिंह सिद्धू किवें पाक साफ होने की गल करते हैं? है ही नहीं पाक साफ, कितने पाक साफ है, वो तो कहते मैं तो सिस्टम बदल दूँ, मैं कैप्टन लाता हूँ, मैं चन्नी भी ला दूँ ला दे ला देंगा कर देंगा, कहते कैप्टन ने कुछ किया गलों थोड़ा गलों हलवा कोई बना दे, जो तो बन लगता तो पता लगता। जानी साहब मोदी साहब की फेरी तो बाद कहते चन्नी साहब पंजाब के जिहड़े मुख्यमंत्री ने वह कहिंदे आ वी मेरे नाल खुंदक कढ रही है ईडी, बीजेपी वाले सानू डराउंदे ने, कहिंदे मेरे भतीजे दे घरे रेड मराती ईडी दी सानू डराउण दे लई, कहिंदे मैं डरदा नहीं मोदी तों, ईडी दी रेड मराती वह मामा 10 करोड़ रुपये की दे सीगे, नकली कागजात की दे सीगे, ये दोगली देखो दुनिया नाल सारी समझ आती है, पहले एक वक्त होंदा सीगा लोग झूठ मारते तो मर जाते, अच्छा टेडी पीढ़ी नहीं आता, ये एक पास तो इन्हें गल कही
कि साड़ी रड़क कढ़न वास्ते मोदी का असी जलसा या फंक्शन नहीं होने दिता तो उसकी किड़त कढ़ दिया तो साढ़े ईडी की रेड मरन दे। एक पासे बाद च की कहन लग्या मेरे घरे थोड़े फड़े गए ने, मेरे घरे नहीं फड़े गए पैसे, तो किसे घरे फड़े गए, तो तू दस दे पैसे किदे सीगे। एक पासे तो कहता किड़त कढ़न वास्ते रेड मारी है, जो तो सारा डाकूमेंट फड़े गए तो मेरे थोड़े फड़े गए, एक गल नहीं होती। वो कहते रेतों में मैं तो शामिल ही नहीं, मेरा कोई रिश्तेदार नहीं लेना नहीं देना नहीं। रिश्तेदार नहीं तो फिर तू आ क्यों कहा कि मेरी किड़त कढ़न वास्ते, फिर एक बयान क्यों है, या तो उदों कहना भी ठीक है जिन्हें गुना किया सजा मिलनी चाहिए है, फिर एक दो गली गल किवें होगी। वो कहते मैं तो असली आम आदमी हाँ, मैनू तां करके मोदी साहब मैं मेथों तरदे है। चलो नहीं नाच ना जाने आंगन टेढ़ा, बस कुछ नहीं है पल्ले कुछ है। कहने वादे पूरे करते हैं। देखो गल सुन, इन्हों हो गया मोदी नाम का फोबिया, फोबिया हो जाता ना मोदी नाम का, सपने च भी मोदी इन्हों नज़र आता है, सपने च भी डर के खड़े हो जाते हैं मोदी बिना वजह, बिना वजह। देखो गल सुनो, जो कोई बंदा बीजेपी ज्वाइन करता है तो यह बयान इन्हों का आता है हथ मरोड़ के ईडी का डर दिखा के ज्वाइन कराए जाते हैं। अच्छा जो केजरीवाल के 10 MLA कांग्रेस से जाते हैं फिर वो लड्डू खा के जाते कि फिर केज कांग्रेस जी लेगी वो ईडी के डर ले गई है, अकाली दल नाल जिहड़े नेता जा रहे हैं ईडी के डर नाल गए हैं, क्या बातें करते हो जी, ये कोई गल्लां थोड़ी होंगी है। जिहड़ा बीजेपी जाए तो डरा के ले जा रहे हैं, इन्हां कोल जावे तो फिर लड्डू खा के ले जा रहे, मैं तो समझ नहीं आती। चन्नी साहब जिथे जाते कहते जो माइक लाने लगते हैं कहते मैं तो आह काम भी करता रहा, हाँ जे कितने जाते कहते भी मैं तो आह भी करता रहा, थोनू की लगता है सारे काम ही करते रहे चन्नी साहब? देखो वो तो चन्नी साहब नूं पुछो, पर चन्नी साहब चाहते ने भी ये वोट सारे मैनू आ जाण, इत कोई बट्टी को खड़ जाण के दाने मैं भी बुंदा रहा, ये तो कहें। तो चन्नी साहब की गल सी मैं दसना चाहना तुम्हें, एक दिन मैं सड़क जी थोड़ी चंडीगढ़ के जी लांडरा ते आ सड़क है ना जी, जी। नूड लांडर वाली वो एडे एडे खड्डे है, बड़िया सड़क से खड्डे है, तुमने एक दो चार खड्डे है। चन्नी साहब ने जो सुखबीर बादल ने पूछा सी भी मैं डिवेलपमेंट दसो की सी, तो चन्नी साहब ने विधानसभा से खड़ा होकर कहा जी कम बड़े कराए जी, की कराया कहते पैच वर्क कराए, वो शुक्र कैप्टन ने पैच वर्क तो कराया, मैं चन्नी साहब तुम तो पैच वर्क ही नहीं कराए, वो भी नहीं हो पैच वर्क भी नहीं हो खड़े अजे पे है, मैं भी दिखाए कई थान से मैं देखो वो तो कहते मैं तो गरीबों का आह मसीहा, मैं प्लाट देते, मैं बिजली थस्ती करती, असी रेता 5 रुपये करता, असी तो जी वह करता, मेरे वर्गा तो मैं तो बंदा ही कोई नहीं। चलो करता करता तो हम वोटा 20 तारीख में पैनी है, पता लग जूगा की करता की ना करता। देखो राजनीति साडा जिहड़ा है ना जी, साडी पढ़ाई तो साडा जिहड़ा है ना पेपर जिहड़ा है वह वोटां 'च हुंदा है, तो जब आप ना ही किसी ने पूछा ना ही मेरे बाल किन्ने का है, बोले आप तेरे हूँ झोली से सीट देना तेन हूँ ही पता लग जूगा, हूँ तो ज़्यादा गल आप करने की लोड़ ही नहीं है। चन्नी साहब ने की किया नहीं किया असी की किया कि नहीं किया, ये तो लोगों के हाथ में अदालत लोगों की अदालत में गल गई तो भी सारे की समझ आ जूगी कितने गल कि। जानी साहब एक गल ये दसो, आम आदमी पार्टी ने भगवंत मान को मुख्यमंत्री का चेहरा अनाउंस करता, सुखबीर बादल अकाली दल चो मुख्यमंत्री का चेहरा ने, वो कहिंदे अकाली वाले कहिंदे साडा मुख्यमंत्री सुखबीर सिंह बादल। मैं तीजे पासे आना मेरा पूरा सवाल, फिर कांग्रेस ने हजे अनाउंस नहीं किया कोई अपना मुख्यमंत्री का चेहरा, तो भाजपा का मुख्यमंत्री का चेहरा कौन होगा पंजाब दे विच, तो ये सारिया पार्टियां का मैनू दस्यो भी मुख्यमंत्री के चेहरे बारे की थोड़ा तो बाकी जी पार्टी है ना जी, प्यो मुख्यमंत्री तो पुत मुख्यमंत्री बनना है, ठीक है जी। कांग्रेस के विच की है कि नेहरू खानदान के ही बंदे ने बनना है, जो बनना है प्रधानमंत्री बनना है तो जे अध्यक्ष बनना है राष्ट्रीय अध्यक्ष बनना है जो बनना है, मुलायम लालू जो भी पार्टियां हैगी उन्होंने होना है, भारतीय जनता पार्टी वर्कर ने बनना है, और को हरेक वर्कर साडा मुख्यमंत्री, हरेक वर्कर साडा प्रधानमंत्री, हरेक वर्कर साडा चेयरमैन है। इत्थे की एक वर्कर दी कदर है, इत्थे कोई भी वर्कर नेक नीति नाल कम करन वाला चेयरमैन बन सकदा है, मुख्यमंत्री बन सकदा है, प्रधानमंत्री बन सकदा है, राष्ट्रपति बन सकदा है, कुछ भी बन सकदा है, इत्थे वर्कर बन सकदा है, किसी दा जम्मिया होया नहीं बन सकदा, तो इस करके सानू लोड ही नहीं है। ਸਾਨੂੰ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਅਸੀਂ ਦੱਸੋ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਇੱਥੇ ਕਿਉਂਕਿ ਚਰਚਾ ਇਹ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜੈਣੀ ਸਾਹਿਬ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੀਜੇਪੀ ਦਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ? ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਅਜੇ ਐਵੇਂ ਖੁਆਬ ਲੈਣ ਨਾ, ਮੈਂ ਕਦੇ ਖੁਆਬ ਲੈਂਦਾ ਨਾ, ਮੇਰੀ ਐਡੀ ਇੰਨੀ ਉੱਚੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਨਾ, ਮੈਂ ਇੰਨਾ ਹੈਗਾ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਆਪਣੇ ਲਿਖ ਆਪਣੇ ਲੈਵਲ ਦੇ ਸੇਵਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਜੋ ਵਾਅਦਾ ਕਰ ਲੈਣਾ ਪੂਰਾ ਕਰ ਲੈਣਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਹਾਡੀ ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਅਤੇ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਬੜੀ ਨੇੜਤਾ ਹੈਗੀ ਆ? ਨਹੀਂ ਨੇੜਤਾ ਤਾਂ ਸਭ, ਦੇਖੋ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਜਿਹਦੇ ਵਰਕਰ ਪਾਰਟੀ ਹੈ
ਇੱਥੇ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡਾ ਵਰਕਰ ਐਕਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਵਰਕਰ ਐਕਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਅਹੁਦੇਦਾਰ ਐਕਸ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕੋਲ ਮੈਂ ਅੱਜ ਟਾਈਮ ਲਿਆ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ, ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਕੋਲ ਟਾਈਮ ਲਿਆ ਮੈਂ 4 ਦਿਨ 5 ਦਿਨ ਠਹਿਰ ਕੇ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ, ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ, ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਕਿਸੇ ਅਸੀਂ ਮਿਲੀਏ ਜਾ ਕੇ ਸਾਡੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਗੱਲ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡੀ ਮੰਨਦੇ ਵੀ ਹੈ ਕਰਦੇ ਵੀ ਹੈ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਇਕੱਲੇ ਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਵੀ ਵਰਕਰ ਕਿੱਥੇ ਵੀ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਵਰਕਰ ਪਾਰਟੀ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸਾਡੀ ਵਰਕਰ ਪਾਰਟੀ ਹੈ, ਆਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਮੈਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਹੁਣ ਖੱਟਰ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਕਦੇ ਚਲੇ ਜਾਓ। ਔਰ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਆਈ ਸੀ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਹਰਿਆਣੇ 'ਚ ਬੀਜੇਪੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦੀ, ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦੀ ਬੀਜੇਪੀ ਦੀ, ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਬਣ ਗਈ, ਤੀਜੀ ਵਾਰੀ ਬਣੂਗੀ। ਔਰ ਜਿੱਥੇ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਜਿਸ ਸਟੇਟ 'ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਬਣਦੀ ਹੈ, ਤੀਜੀ ਵਾਰੀ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਜਿੱਥੇ ਸਰਕਾਰ ਬਣਦੀ ਹੈ ਲਾਅ ਐਂਡ ਆਰਡਰ ਭਾਈਚਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਹਿੰਦੂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦਾ ਕਿੱਥੇ ਪਹਿਚ ਪੈਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਜਿੱਥੇ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਸਰਕਾਰਾਂ ਰਹਿੰਦੀ ਉੱਥੇ ਦੰਗੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਜਿੱਥੇ ਬੀਜੇਪੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਆਉਣ ਲੱਗੀ ਉੱਥੇ ਭਾਈਚਾਰਾ ਕਾਮਯਾਬ ਹੈ। ਗੁਜਰਾਤ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ ਹਰੇਕ ਮੁਸਲਮਾਨ ਭਾਈ ਖੁਸ਼ ਹੈ, ਯੂਪੀ 'ਚ ਦੇਖ ਲਓ ਸਾਰੇ ਖੁਸ਼ ਹੈ, ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਬਿਆਨ ਨੂੰ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀਂ ਜਿਹੜਾ ਵਿਵਾਦਤ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਸੱਚਾਈ ਕੀ ਆ? ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਹਿੰਦੂਆਂ ਦਾ ਨਾਮ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਲਿਆ, ਪਰ ਉਹਦੇ ਹੁਣ ਕਹਿਣ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਦੇਖੋ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਮੁਕਰ ਜੂੰਗਾ? ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਬੰਦਾ ਮੁਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਉਹ ਡੀਟ ਆਉਂਦਾ। ਹਾਂ, ਜੋ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਤਾਂ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਆਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮੈਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਹੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਦੋਸਤ ਮੈਨੂੰ ਨਿਕਲ ਗਈ ਗਲਤ ਤਾਂ ਮੈਂ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗਦਾ, ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗ ਲੈਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਗਲਤੀ ਕੋਈ ਬੰਦੇ ਤੋਂ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਆਹ ਨਹੀਂ ਕਰ, ਸਫਾਈ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਸਫਾਈ ਤਾਂ ਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਅਸੀਂ। ਅਤਾ ਆ ਤੂੰ ਮੈਂ ਕੋਈ ਅਜੀ ਗੱਲ ਕਹਿ ਬੈਠਾ ਅਤੇ ਮੈਂ ਮੇਰੀ ਸਫਾਈ ਕਿਵੇਂ ਦੇ ਸਕਦਾ? ਗੱਲ ਚਲਾ ਦੇਣਗਾ, ਦੇਖ ਲੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਗਲਤੀ ਹੋ ਜਾਏ ਤਾਂ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗੋ, ਅੱਗੇ ਵਾਸਤੇ ਅਜੀ ਗੱਲ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਅਜੀ ਗੱਲ ਕਰੋ। ਜਾਣੀ ਸਾਹਿਬ, ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਹੈ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਸਿਰ ਕਰਜ਼ਾ ਹੈ, ਖੁਦ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਖੁਦਕੁਸ਼ੀਆਂ ਨੇ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਕਰਜ਼ੇ ਦੀ ਗੱਲ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪਾਣੀਆਂ ਦੀ ਗੱਲ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿਕਾਸ ਦੀ ਗੱਲ, ਕੇਂਦਰ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਇਹ ਸੰਭਵ ਨਹੀਂ ਹੱਲ ਹੋ ਜਾਣ, ਮੁੱਦੇ ਵੱਡੇ ਮੁੱਦੇ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ। ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਆਰਥਿਕ ਪੈਕੇਜ ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਐਡ ਕਰਾਂ, ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ, ਇੰਡਸਟਰੀ ਨੂੰ, ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਕੀ ਉਮੀਦਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਦੇਖੋ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਮਨਸਿਆ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ, ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹਿੱਤ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਔਰ ਮੈਂ ਵੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਦਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਧਿਅਮ ਨਾਲ, ਦੇਖੋ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਅਗਰ ਬਚਾਉਣਾ ਹੈ, ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਜਿੰਦਾ ਰੱਖਣਾ ਹੈ, ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਤਰੱਕੀ ਵੱਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਅਮਨ ਸ਼ਾਂਤੀ ਬਹਾਲ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਡਬਲ ਇੰਜਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਸੈਂਟਰ ਸਰਕਾਰ ਨਾਲ ਜੁੜਨਾ ਪੈਣਾ। ਜੇ ਗਲਤੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨਾਲ ਕਰ ਲਈ ਤਾਂ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ 4,00,000 ਕਰੋੜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਰਜ਼ਾ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਤਨਖਾਹ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ, ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਿਜਲੀ ਪਾਣੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਾ, ਜੋ ਅੱਜ ਹਾਲਾਤ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਗੁਜ਼ਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਸਾਡਾ ਪੰਜਾਬ ਆਰਥਿਕ ਪੱਖੋਂ ਬੜਾ ਕਮਜ਼ੋਰ, ਸਾਡੀ ਜਿੰਨੀ ਕੁ ਆਮਦਨ ਅਸੀਂ ਉਸ ਤੋਂ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵਿਆਜ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ, ਲਾਅ ਐਂਡ ਆਰਡਰ ਹੈ ਨਹੀਂ। ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਆਹੀ ਹੈ ਕਿ ਭੁੱਲ ਕੇ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਤ ਪਾਤ 'ਤੇ ਨਾ ਆ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ 5 ਸਾਲ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰੀ, ਇਹ 5 ਸਾਲ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਅੱਗੇ ਬਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣਾਓ, ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਜੁੜੀਏ, ਲਾਅ ਐਂਡ ਆਰਡਰ ਕੰਟਰੋਲ, ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਮਾਫ਼ ਕਰਾਈਏ, ਕਿਸਾਨ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਮਾਫ਼ ਕਰਾਈਏ, ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਕਿਸਾਨ ਆਤਮ ਹੱਤਿਆ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਔਰ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਦਿਲ 'ਚ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਹੈ, ਮੈਂ ਨਜ਼ਦੀਕ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਤੁਸੀਂ ਬਾਂਹ ਫੜੂਗੀ ਬੀਜੇਪੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ? ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਫੜੇਗੀ, ਮੈਂ ਗਰੰਟੀ, ਕਰਜ਼ਾ ਮਾਫ਼ ਹੋਊਗਾ? ਮੈਂ ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਵਰਕਰ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਗਰੰਟੀ ਦਿੰਦਾ, ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣ ਜੇ, ਅਸੀਂ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਮਾਫ਼ ਕਰਾਵਾਂਗੇ, ਕਿਸਾਨ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਮਾਫ਼ ਕਰਾਵਾਂਗੇ। ਔਰ ਪੱਕੀ ਗੱਲ ਆ ਫਿਰ? ਪੱਕੀ, ਲੋਹੇ 'ਤੇ ਲਕੀਰ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਲਿਖਾ ਲਓ। ਜਿਹੜੀ ਸੁਰਜੀਤ ਜਾਨੀ ਸਾਹਿਬ, ਇਹ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਕਹਿ ਰਹੇ ਤੁਸੀਂ, ਮੈਂ ਕਹਿਤਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਜੋੜ ਦੇਣ, ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਕਲਮ ਫਿਰਾ ਦਾਂਗੇ ਕਰਜ਼ੇ 'ਤੇ ਐਵੇਂ, ਔਰ ਕਿਸਾਨ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਮਾਫ਼ ਕਰਾਵਾਂ। ਕਰਜ਼ਾ ਮਾਫ਼ ਕਿਵੇਂ ਕਰਾਵਾਂਗੇ ਕਿਸਾਨ ਦਾ? ਪੰਜਾਬ ਜੇ ਤਾਂ ਕਲਮ ਫੇਰ ਦਿਆਂਗੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ। ਔਰ ਕਿਸਾਨ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਕਿਵੇਂ ਮਾਫ਼ ਕਰਾਵਾਂਗੇ? ਅੱਜ ਹੀ ਸੁਣ ਲਓ ਮੇਰੇ, ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸਾਨ ਨੂੰ ਖਾ ਗਿਆ ਵਿਆਜ, ਅਸੀਂ ਕਿਸਾਨ ਦਾ ਵਿਆਜ ਜਿੰਨਾ ਉਹ ਕਰਕੇ ਸਾਫ਼, ਔਰ ਅਗਰ ਕਿਸਾਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ 1,00,000 ਰੁਪਇਆ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਕਿਸ਼ਤ ਬੰਧਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਨੋ ਡਿਊ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਡਿਫਾਲਟਰ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਕਰਕੇ ਕਰਾ ਜਾਂਗੇ, ਮੇਰੀ ਗਰੰਟੀ ਰਹੀ। ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਮੋੜਦੇ, ਜੇ ਨਾ ਕਰਿਆ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬਈ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਗਰੰਟੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਕਰਦਾ ਨਹੀਂ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੈਂ ਸੁਣਦਾ, ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਣਾ, ਜੇ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਰਾਏ ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਸੁਣਦਾ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਆ ਕੇ ਪੁੱਛ ਲੈਣ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਸੁਰਜੀਤ ਜਾਣੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਪੂਰੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਪੁੱਛ ਲਿਆ ਜੀ। ਜੇ ਮੇਰੇ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਦੀ ਜਨਤਾ ਕਹਿ ਦੇਵੇ ਵੀ ਸੁਰਜੀਤ ਜਾਣੀ ਨੇ ਰੇਲਵੇ ਲਾਈਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ,
अंडर ब्रिज ओवर ब्रिज की गल की नहर तो गंक नाल पानी दे लिया के जीती की जिन्या मैं कही है जो पूरी सीटी स्कैन मशीन की गल जो मैं गल कह सीटी स्कैन मशीन है जो लोगों ने मजाक उड़ाई सी कांग्रेस के लोगों ने कहते पंजाब के एको जगह है सरकारी जलंधर सीटी स्कैन मशीन नहीं है फाजिलका आ नहीं सकती वो लगी पी जियाणी साहब पंजाब दे विच थां थां ते आम आदमी ने पोस्टर लाए ने कहिंदे वी इक मौका केजरीवाल तुसीं कहिंदे हो इक मौका मोदी सरकार मैं तां कहना देखो केजरीवाल कहिंदा इक मौका केजरीवाल कर की सकदा है आ मैं दसो जिहदे कोल पल्ले नहीं तेला करदी मेला मेला की करूगी असी जे अगर मोदी साहब कोल सारी बीजेपी असी जाके हथ सिर प्रार्थना करांगे असी करा सकदे आ साडी मोदी साहब गल नहीं मोड़दे होर बोलो तो केजरीवाल कहना मैं पंजाब नू ऐ बना दूं मॉडल पंजाब नू चक देंगे फटे कहते नौकरी पहले दिल्ली का बना दे दिल्ली केजरीवाल ने बनाई है मैनू दसो अज दिल्ली की डिवेलपमेंट केजरीवाल ने की है गल नू गल करनी चाहिए है दिल्ली की जिहड़ी मॉडल बनाया सी दिल्ली का प्लान जिहड़ा मास्टर प्लान से अटल बिहारी वाजपेयी ने बनाया सी सारा सारा बनाया हुआ सी और उस टाइम लागू हो गया और फिर शीला दीक्षित आ गई चाहे कांग्रेस सीगी पर उहदे ते शीला दीक्षित ने कम किया अटल बिहारी विधि योजना से शीला दीक्षित ने कम किया और दिल्ली केजरीवाल ने की किया केजरीवाल ने तो कहता सी मैं आम आदमी हाँ मैं आ नहीं करा वह नहीं करा वह सारिया गल्ला करी जांदा की किया दसो मैं अज प्रदूषण किन्ना है दिल्ली से अज दिल्ली से सारा जो बाहर धुआं ही धुआं उड़ी जांदा चलो ये तो हुई सियासी गल जियाणी साहब तुसी लंबा समा सियासत दे विच विचरदे हो लोकां च जाने हो असी भी थोड़े हल्के गेड़ी गुड़ी मार के आए हैं लोगों तो पुछया बादल साहब नाल बड़े बादल साहब नाल किस तरह का रिश्ता है देखो बादल साहब मैं देवता आदमी है बादल साहब की कोई रीस नहीं कर सकता ये कहानी की निबड़ी फिर कहानी तो बस बीजेपी थोड़े ही छड़े है देखो गल मेरी सुनो मोदी साहब अज भी रिस्पैक्ट बादल साहब की करते हैं करोना आया तो अज भी फोन आया उन्हें भी फोन आया बोझ हाल चाल पूछे बादल साहब जो जाते तो रिस्पैक्ट करते देखो सारी गड़बड़ की सुखबीर जी ने सुखबीर जी ने हूँ सुखबीर जी के हथ बागडोर आ गई हूँ सुखबीर जी की है राजनीतिक तो है नहीं सुखबीर जी है व्यापारी टाइप बंदे है बिजनेस मैन है बिजनेस ही उन्होंने की हुई है बिजनेस मैन है उन्होंने वो गल नहीं है देखो बादल साहब नाल मैं देखो बादशाह की असं रिस्पैक्ट करते हैं और बादल साहब की सोच न मतलब है कि असं तो बादशाह नाल काम किया है और कम किया है बादशाह जो असी कह डिवेलपमेंट वास्ते बादशाह ने साडा साथ दिता है ये देखो जिन्हें कम किया वह बंदे ने आसान बंद होना चाहिए है और बादल साहब की सोच जी है भाईचारे वास्ते भी पंजाब वास्ते भी माड़ी माड़ी नहीं पर एडिया दूरिया किमें बढ़ गई मोदी साहब ने कदे हाथ बधाए नहीं आके बादल साहब ने गल नहीं की क्यों नहीं नहीं ये गल नहीं हैगी मतलब की है कि ये मतलब की है कि मतलब सुखबीर जी ने डरते ही छड़ गए पहले तो कानून की कहें जी कानून ठीक है कानून की हामी भरते रहे तीन महीने तक जदों देखे भी हम वोटा चली जाएगियाँ ये राजनीति दे विच करके इन्होंने सारा कुछ वापस कर लिया जे अगर वापस नहीं करते मोदी साहब नाल जुड़े रहिंदे तो पंजाब का बड़ा महला होना जी जब सरकार नूं कोई रोक ही नहीं सकता जी टक देनी जानी जी मतलब नहीं सीगा हुण कोई भविख च नहीं वो तो हम की कह सकते हैं अपने कोई बस की गल थोड़ी है असीं तां कहिंदे आं कि देखो तुहाडे नाल मैं तां इक्को ही प्रार्थना है पंजाब नूं पंजाब दे लोकां नूं भी गलती ना कर जाए आम आदमी पार्टी की कांग्रेस की किसी की ना करो पंजाब नूं बचाना है डबल इंजन की सरकार बना के मोदी साहब नाल जुड़ना है पंजाब नूं कर्जा मुक्त कराना है किसान नूं कर्जा मुक्त कराना है पंजाब दे अमन शांति और लॉ एंड ऑर्डर नूं बरकरार कराना है और पंजाब नूं खुशहाल बनाना है और पंजाब की दिशा जिहड़ी है इन्हां लोकां ने पंजाब जिहड़ा सब तो मूहरी मोहरी स्टेट सीगी 28 सूबियां ते सब तो अग्रेमी ना लिता जांदा सी पंजाब गिद्धे पगड़ियां दा पंजाब हुंदा सी पंज दरिया की धरती पंजाब पंजाब दे जवानां दा ते किसानां दा नां हुंदा सीगा अज असी पहले मूहरी ते सी हुण सब तो पिछे चले गए हाँ और पिछे तो अगे आने वास्ते सानू डबल इंजन की सरकार मोदी साहब नाल सेंटर नाल जुड़ के तो आप तरक्की वाले कि मैं लोगों को प्रार्थना तुहाडे राय करदा मानसाइया जी बहुत जरूरी है कि तुसी सब कुछ भूल जाओ जात पात तो उपर आके और मोदी साहब के नाल जुड़ के असी पंजाब दा भला करिए मैं ते चाहना जियाणी साहब तुसी बड़ा समा कढ़िया बड़ा धन्नवाद थोड़ा खुलियां जी गल्लां करन लई क्योंकि असी साडी गल हुंदी है स्पष्ट जी थोड़ा पक्ष भी होवे ते लोकां दा पक्ष नहीं ठीक होना चाहिए ठीक है ना जी ते थोड़ा बहुत धन्नवाद तुसी प्राइम एशिया दे नाल गलबात की अगे तो भी थोड़े नाल गलबात करदे रहिया करांगे देखदे आ किहड़े भार नितरदी आ कहिंदे आ भी कुंडियां दे सिंग फस गए कोई नित्तड़ू बड़े में खाणी है ना पंजाब दी सियासत दा ये हाल है
ਤੇ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤੇ ਇਹ ਸਨ ਸੀਨੀਅਰ ਭਾਜਪਾ ਦੇ ਆਗੂ ਅਤੇ ਸਾਬਕਾ ਮੰਤਰੀ ਸੁਰਜੀਤ ਕੁਮਾਰ ਜਿਆਣੀ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਭਾਜਪਾ ਦੇ ਸੀਨੀਅਰ ਆਗੂ ਨੇ ਅਤੇ ਮੋਦੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਮੋਦੀ ਅਤੇ ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਦੀ ਟੀਮ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਭਰੋਸੇਮੰਦ ਆਗੂ ਨੇ ਅਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਇੱਕ ਦਾਅਵਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਮੋੜਦਾ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਅਸੀਂ ਮਾਫ਼ ਕਰਾਵਾਂਗੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਡਬਲ ਇੰਜਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਅਤੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੌਰਾਨ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਾਅਦੇ ਅਤੇ ਦਾਅਵੇ ਪੂਰੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਤਦ ਤੱਕ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਰਹੋ ਪ੍ਰਾਈਮ ਏਸ਼ੀਆ ਟੀ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ